तहसील परिसर में बारिश से भरा पानी। कर्मचारी भवन में जाने के लिए कर रहे हैं मुश्किलों का सामना। तहसील कार्यालय कर्मचारी भवन में जाने का कतरा रहे थे। पानी इस तरह फैला हुआ था कि हर कोई व्यक्ति भवन में जाने से कांप रहा था। अब सवाल यह खड़ा होता है कि प्रशासन के पास में लाखों रुपए का बजट आता है, परंतु समस्या का समाधान क्यों नहीं हुआ। बल्कि स्थानीय निवासियों से जानकारी मिली है कि समस्या पिछले कई सालों से विभाग कर्मचारी का ध्यान इस संदर्भ में क्यों नहीं है। शहरवासियों ने सरकार से मांग की है इस समस्या का जल्द से जल्द निस्तारण कर आमजन को राहत प्रदान करें।